दोस्तों आज मैं लेकर आई थी आप सबके लिए बहुत ही सिंपल रेसिपी दम पोख्त। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन भी दबाएं मेरा हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो आइए चलते हैं हमारी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल बी के फैमिली किचन। आज जो मैं रेसिपी आप सबके लिए लाई हूँ उसका नाम है दम पोख्त। उसके लिए मैंने 1 किलो गोश्त लिया है, इसको ऐसे बड़े पीसेस में काट लिया है। 3 टमाटर ली है, 3 प्याज ली है, इसके ऐसे बड़ी पीसेस काट ली है। 2 आलू ली है, इसको हम काट लेंगे। 3 मिर्ची है, 2 नींबू है, इसको मैंने काट लिया है। ये लहसुन है और अदरक है, अदरक को मैंने काट लिया है। ये मैंने चर्बी ली है। दम पोख्त अमूमन चर्बी में बनाया जाता है। अगर चर्बी ना हो तो आप इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं। 1 चम्मच काली मिर्च है और नमक हम अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डालेंगे। आलू को हम 2 पीस में काट लेंगे। अगर आपके बड़े आलू है तो आप इसको 3 पीस भी कर सकते हैं। टमाटर भी हम काट लेते हैं, इसको 2 पीस में काट लें। तो चलिए दोस्तों हम अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं। ये मैंने एक पतीला लिया है। सबसे पहले इसमें हम चर्बी ऐसे रख देंगे। चर्बी मैंने नीचे बिछा ली है अच्छी तरह से। अब इसके ऊपर हम गोश्त रख देंगे। गोश्त को मैंने अच्छे से बिछा लिया। अब इसके ऊपर मैं 1 चम्मच नमक डाल दूंगी। इसके ऊपर मैं ये आलू रख दूंगी। साथ में ये प्याज रख दूंगी। ये साबुत मिर्ची है, ये रख दूंगी। नींबू रख दूंगी। टमाटर रख दूंगी। लहसुन भी रख दूंगी। ये 1 चम्मच काली मिर्च है, ये भी डाल दूंगी। एक चम्मच और नमक डाल दूंगी। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इसमें 2 गिलास पानी डाल रही हूँ।
अब इसके ऊपर मैं ये ढक्कन रख दूंगी। अब इसको हम पकाएंगे। स्टोव को हमने ऑन कर दिया है। पहले 15 मिनट तक इसको हम तेज आंच पर पकाएंगे और उसके बाद आंच को एकदम लो कर देंगे और लो आंच पर इसको हम 2 से 2.5 घंटे तक पकाएंगे। ढक्कन के ऊपर आप कोई वजन रखें, मैंने ये पत्थर रख दिया है, आप कोई भी वजन रख लें। हमारे दम पुख्त को पकते हुए 2.5 घंटा हो चुका है। अब इसको हम चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह दम पुख्त हमारा एकदम पक चुका है अच्छी तरह से। अब इसको हम सर्व करके अब खुद करते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की रेसिपी दम पुख्त, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। कुछ मिनटों में आप इसको रेडी करके चूल्हे पे रख के और फिर आराम से बैठ जाइए। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें, बेल बटन भी दबाइए मेरा हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।